राम जी राम सा खंगार जी महाराज री जय। आप तस्वीर देख रिया वो खंगार जी महाराज रे स्थान खारिया खंगार हूँ। और खंगार जी महाराज रो जीवन हमेशा ही गौ सेवा में समर्पित रियो। और एक समय री बात है कि खंगार जी महाराज और गौ तस्करों के बीच में भयंकर युद्ध हुआ था। गाया ने गौ तस्कर लेन जाओ था, वे हजारों संख्या में हा और खंगार जी महाराज अकेला हा, फिर भी वे गायार वास्ते लड़िया। और लड़ते वक्त लड़ाई में युद्ध में वीर गति ने प्राप्त किया। तो उन टाइम वो खंगार जी महाराज मालियो है। और खंगार जी महाराज जीवन में हमेशा भी गौ सेवा में समर्पित रियो। तो खंगार जी महाराज स्थान रे माते कितनी भी बच्चा ने पुरानी खांसी वे जिको अपन देसी भाषा में खुलखुलियो कहवे, बिने रो पक्को इलाज है। खांसी होगी, बुखार है गो, तपेदी के गो, जो भी गाया भैया रे भी बीमारी वे, वो भी बीमारी रो फर्क 100% पड़े। तो इनमें किन टाइम फेरी देवनी है? सुबह आप रे सूर्य उदय वे जन आधो सूरज बारे वे और आधो मई वे, बिन टाइम फेरी देवो आप रे 100% फर्क पड़ेला। और शाम रे टाइम में भी सूर्य आधो उदय अस्त वे जन आधो बारे आधो मई वे, उन टाइम फेरी देवो। और खासकर संडे रा मतलब हुरजवार रा मतलब खंगार जी महाराज रे स्थान माता आन फेरी देवा तो ज्यादा मतलब बढ़िया वे। और खांसी रो जुकाम होगो, बुखार है गो, गाया भैया रे है अपने, तो भगवान खंगार जी महाराज रे अर्ज करना फर्क पड़े 100%। जय खंगार जी महाराज। या छोटी सी जीवनी ही है खंगार जी महाराज री।